चलो रेडी सब। गुड इवनिंग सर। हाँ गुड इवनिंग। गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग। गुड इवनिंग। दाड़ा सर मैं तो सुन सेट कर। ठीक है चलो। गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग। गुड इवनिंग एवरीवन। I'm having everyone on board. Chalo start kare. Web se next majedar part, but today there will be a little mathematics involved. I think you don't mind that. Chalo, first thing is this. Copy pen ready? First thing, little understanding. You will understand phase. Difference. We did a little discussion on phase. Now we are trying to do phase difference now today. Suppose here is a person. And here is another person. दोनों में कोई difference नहीं है, सिर्फ hair style different. Now this person is A, this person is B. They are at the same position. A gunfire takes place. Dhadam. And now both of them do not start together. A started, B is waiting. A reached this point, say A dash, and then B starts. So can we say A and B are having a little phase difference between them? Phase difference means koi चीज पहले हो रहा है, कोई बाद में हो रहा है. ऑडियो वीडियो लैगिंग मूवी में होता है ना, टीवी में होता है. तो दीज केसेस आर कॉल्ड फेज डिफरेंस. सो ए इज अहेड ऑफ बी इन टर्म्स ऑफ फेज बिकॉज ए स्टार्टेड अर्लियर. तो एक चीज बोल दो, ये जो फेज डिफरेंस है ये डिपेंड्स ऑन क्या, टाइम बोल सकते हैं? डिपेंड्स ऑन टाइम. यस, इफ वन स्टार्ट्स लेटर compared to another, then we will say the second one who started later is having a phase difference with the first. What phase difference? This person is lagging behind, so this is called lagging, and this person A is leading. Simple one. If we have another case where A and B are here, this is A and this is B. This is a parallel route. This is A and this is B. Now again dhadam. Again we fire this gunshot. And then both of them, A and B, start together. Both of them. They start together. So my question is this. Is there any phase difference between these two? They started together this time. Is there any phase difference between A and B? No, sir. No, there is a phase difference because one is ahead of the other in terms of path. So it is already ahead of A. B is already ahead of A. So B is having a phase difference. How? Can we say that B is leading A and A is again lagging behind B? Can we say? Try to understand from this example. A jo hai na, ye B ka piche reh gaya hai when the situation started. Piche reh jana, ek saath nahi hona, isi ko bolenge phase difference. So what are the cases when both of them starting mein ek saath nahi hoga? इसका क्या क्या उपाय है? एक, वन पर्सन स्टार्ट्स एंड द सेकेंड वन वेट्स फॉर अ गुड टाइम टू कम. या तो टू पर्सन आर एट अ सर्टेन डिस्टेंस, जिसमें एक आगे है ऑलरेडी एंड द सेकेंड वन वो पीछे है, शुरू से ही फेज डिफरेंस लेके चल रहा है. सो वी कॉल दिस ऑल्सो दैट बी इज लीडिंग, ए इज लैगिंग बिहाइंड. So they are having a phase difference. So phase difference phi can occur depending on ya to time
या तो पार्थ, now let us come to a wave phenomena. Like I told you earlier this thing, if we draw a complete wave, that should consist of one positive half cycle and the other negative half cycle. ये दोनों मिला के बोलते हैं एक wave, complete wave पैदा हुआ. फिर से वो revise कर लेता हूँ. इसको क्या बोलते हैं? Complete wave. Complete wave पैदा हुआ. ये disco dance क्यों कर रहा है? इसका पता नहीं. Anyway, so if this is a complete wave, then this length should be the length of a complete wave. What length is it called? Wavelength. This is called wavelength, that is lambda. And after the cycle completed here, compared to O at the beginning, when the wave reached here, then a complete cycle is has taken place. That means a complete time period, capital T, has elapsed. Similarly, if we compare this to a circular motion, so when we see ghadi ka kaanta, a complete circular path, clear kar leta hai, when it completes this circular path, tab kitna angle bana deta hai? 2 pi. So, a complete process is compared to a complete circular motion. Making an angle 2 pi. तो ये phase को इसका phase का साथ इसका phase का जो difference होगा उसको अगर angle से compare करेंगे, so it is quite similar to angle being 2 pi. 360 degree घूम जाना, that means complete cycle, complete circle, और एक complete cycle बनाना similar. So at this point, in terms of angle, हम लोग बोल सकते हैं this point से B is 2 pi angle ahead of O. Simple meaning. So, we get 3 terms. देखो इसको, 3 terms we can see on the screen. एक है wavelength lambda, second है time period capital T, third है complete circular motion का total angle 2 pi. In terms of these 3 things, can we say this, कि अगर दो पार्टिकल में पाथ डिफरेंस इज इक्वल टू लैम्डा, दैट मींस दिस पार्टिकल ओ एंड दिस पार्टिकल बी, दोनों में पाथ डिफरेंस कितना है? वेवलेंथ जितना है, लैम्डा. पाथ रास्ता का डिफरेंस, रास्ता कितना गया है? लैम्डा आगे चला गया है बी पॉइंट. देन the phase difference is generally measured in terms of angle. So phase difference is what angle the point B is ahead of O, a complete circular motion mein jitna angle banta hai, that is 2 pi. So if path difference is 1, phase difference would be 2 pi by lambda. Aur agar path difference कोई भी एक वैल्यू का हुआ, सपोज डेल्टा x, सिंबल है डेल्टा x, मे बी कि डेल्टा x इज 5 सेंटीमीटर, मे बी डेल्टा x इज 10 सेंटीमीटर, व्हाट एवर बी द वैल्यू ऑफ डेल्टा x, पाथ डिफरेंस अगर डेल्टा x हुआ तो फेज डिफरेंस कितना हो जाएगा? यूनिटरी मेथड कर रहा हूं, 2 पाई बाय लैम्डा इनटू डेल्टा x. अरे मिल गया, क्या मिल गया? देयरफॉर फेज डिफरेंस का क्या फार्मूला था? फाई इज गिवन बाय 2 पाई बाय lambda into path difference. So if we can measure the path difference between two persons, two particles, we can measure their phase difference in terms of angle. आज का main theory है, after you understand. Equation of progressive wave theory है ये. Equation of progressive wave. प्रोग्रेसिव वेव जो जाएगा उसका इक्वेशन क्या होगा? सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस ड्रॉ अ वेव. वेव फॉर्म एक ड्रॉ करते हैं. सपोज दिस इज वाई एक्सिस एंड दिस इज एक्स एक्सिस. वाई एक्सिस एक्स एक्सिस बोथ वुड बी इन मीटर और सेंटीमीटर लाइक दिस. नाउ सपोज अ डिस्टर्बेंस इज क्रिएटेड एट ओ.
disturbance so that the medium here creates a wave. Wave ka maane mein kya bola tha? Transfer of which two things? Transfer of energy and momentum. The transfer of energy and momentum through the medium particles, isi ko yahan pe wave bol rahe hain. If we talk about mechanical waves. So progressive wave ka, aisa hua, O point mein disturbance create hua, and then it produces a wave or wave aise aage bada. आगे बढ़ते बढ़ते ये जाता रहेगा. अच्छा, तो ये जो डिस्टरबेंस क्रिएट करने से वेव प्रोड्यूस्ड हुआ, अभी ये वेव का जो इक्वेशन है, इक्वेशन ऑफ दिस वेव, इसको कैसे लिखेंगे? तो हम लोगों का सिलेबस में जो है इक्वेशन ऑफ द वेव, वेव माने समझो, तो ये लाइन का इक्वेशन लिखने जा रहे हैं. तो दिस अपीयर्स टू बी अ साइनोसॉइडल. साइनोसॉइडल माने साइन या तो कॉस का फंक्शन. सो इक्वेशन ऑफ द वेव फॉर एनी वैल्यू ऑफ एक्स, एक्स कितना भी हो जाए उसके ऊपर डिपेंड करके इक्वेशन ऑफ द वेव क्या होगा? y इक्वल्स टू या तो साइन का या तो कॉस का. यू कैन टेक कॉस का भी, लेकिन तुम कहां से स्टार्ट किए वेव को? फ्रॉम ओरिजिन. सो इट मस्ट बी इक्वेशन ऑफ साइन. सो y इक्वल्स टू a साइन कुछ कांस्टेंट इनटू x ले लेंगे. k को क्या बोलेंगे यहां पे? k एक कांस्टेंट ले लिया, तो साइड में लिख दो k इज called wave constant. Wave constant. इसका एक नाम भी है. इस चैप्टर में हम लोग इसको एक नाम देंगे. इसका नाम क्या है? और k का एक नाम देंगे. पहले k कोई भी कांस्टेंट नहीं हो, एक सर्टन कांस्टेंट हो, तो इसको बोलेंगे एंगुलर वेव नंबर. इसको बोलेंगे एंगुलर वेव नंबर. तो आफ्टर दिस लेट अस राइट k इक्वल्स टू ओमेगा बाय भी. k इक्वल्स टू ओमेगा बाय भी. This is the expression for k. Here, omega is called angular frequency and v is called velocity of the wave. Wave is propagating forward, that's why its name is progressive wave. Progress कर रहा है आगे, तो उस wave का कुछ तो velocity होगा, that is v. Angular frequency omega. So k is given by omega by v. Angular speed मत बोलना इसको, इसको बोलना angular velocity, angular frequency, और ये है speed velocity of the wave. These are the values here. Okay. After doing this, let us move forward. क्या? लिखो as the wave propagates along positive x axis, its phase goes on decreasing. Its phase decreases. Very important point. Therefore, equation of the wave after a time small t. Therefore, equation of the wave after a time small t. Small t time बाद इसका equation क्या बनेगा? Equation of the wave.
तो ये बनेगा y इक्वल्स टू a साइन, फिर हम लोग क्या लिए थे के एक्स। लेकिन अभी देखे ये लाइन को क्या लिखे हैं, एज इट गोज ऑन प्रोपागेटिंग अलोंग x एक्सिस, इसका क्या डिक्रीज कर जाता है फेज। तो फेज अगर डिक्रीज कर जाता है, फेज किसको बोलते हैं, साइन टर्म का बाद जो एंगल बनता है दैट इज कॉल्ड फेज। तो वो अगर डिक्रीज कर जाता है माने कुछ माइनस हो जाएगा, कितना, जितना फेज डिफरेंस बन चुका है। तो जितना डिफरेंस हो चुका है उसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं माइनस 2 पाई डिवाइडेड बाय लैम्डा इनटू डेल्टा एक्स। अब देखो नोटिस करके, ए साइन के एक्स तो रहने दो, 2 पाई बाय लैम्डा इनटू डेल्टा एक्स का बदले में मैं लिख दिया भी टी। देखो ये बात हजम हुई कि नहीं, वेदर यू अंडरस्टैंड दिस और नॉट। देखो इसको, देखो वेवटा सामने जाच्छे ना एमनि करे, तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी नहीं जाच्छे भी, यूनिफॉर्म वेलोसिटी नहीं जाच्छे भी, सेम स्पीड है। तले टी सेकंड बादे वेवटा कतटा एगोबे, माने धरो एखाने मीडियम पार्टिकल्स गुलो आछे, तो वेवटा जेते जेते एत दूर एसेछे, तो दीज पार्टिकल्स आर अनटच्ड नाउ बाय द मोमेंटम एंड एनर्जी ऑफ द वेव, एखोनो टच करेनि एई पार्टिकल गुलो। When the wave reaches that point and gives it the energy to vibrate, tobe to ei particle ta abar oscillate korte shuru korbe and that will be a part of this wave. Tale it depends je koto second time hoyeche. To dhoro t second time hoyeche, toto khone wave ta koto dure egiye jabe vt. Tale vt dure or phase ta koto ta hobe vt dure. To vt dure or phase ta hobe 2 pi by lambda into jotota রাস্তার ডিফারেন্স হলো পাথ ডিফারেন্স, সেটা হবে ভিটি, সেটা পুট করে দিলাম ডেল্টা এক্স এর বদলে, হয়েছে এই লাইনটা ক্লিয়ার হলো। নাও লেট আস মুভ টু দিস পয়েন্ট, দ্যাট ইজ ইকুয়ালস টু, দেখো তো ইয়ে চিজ সময় মে আতা হ্যায় কি নেই, এ সাইন কে এক্স কো রহনে দো মাইনাস। আচ্ছা মে জিসে গোল কর রহা হুঁ বাতানা, তো ইসকো তুম দুসরা হিসাব সে বোল সকতে হো, অর do they form any other quantity? ये दोनों को गोल कर दिया मैं, v और lambda, बोल सकते हो v by lambda क्या होता है, v by lambda, ये क्लास 9-10 में हम लोग करके आए हैं, v equals to n lambda, frequency into wavelength, velocity equals to frequency into wavelength, अगर ऐसा हो गया तो v by lambda को n लिख सकते हैं, तो इसको मैं लिख रहा हूँ 2 pi into n, v by lambda का बदले में n लिख दिया into t, खत्म हो गया। और आगे हम लोगों का equation क्या, equation मैं यहाँ पे लिखता हूँ, तुम लोग नीचे नीचे लिखना कि therefore equation of progressive wave is given by, क्या होगा y equals to, लिख रहा हूं मैं a sin, a means amplitude of the wave, sin, then kx, एक चीज बता दो ये formula याद है कि नहीं, ये जो omega लिखा हुआ है, omega का और एक form था ना, omega equals to 2 pi n, n माने frequency, yes, so can we write omega in place of this expression 2 pi n, तो उसको omega लिख, खत्म हो गया, we did it, এইটা হলো প্রোগ্রেসিভ ওয়েভের ইকুয়েশন। তো যদি ডেরিভেশন আসে তাহলে এতদূর পর্যন্ত তোমায় করে দেখাতে হবে, শুধু একটা জিনিস করে দাও, একটা জিনিস ये करने का बाद थोड़ा सा पीछे जाता हूं, यहां पे जब ये डिस्क्रिप्शन हो रहा था यहां पे सिर्फ ये लिख देना आफ्टर राइटिंग दिस कि a इक्वल्स टू amplitude of the wave, ये लिख दिया, a equals to क्या है, पहले सारे चीजें हम लोग बता दिया क्या है, और यहाँ पे पिक्चर में दिखा दे रहा हूँ, देखो अगर हम लोग कोई एक पॉइंट P को ले लेते हैं, ऊपर हो चाहे नीचे हो, कोई भी एक पॉइंट ऑन दिस वेव, तो वो P पॉइंट जितना ऊपर उठा या तो जितना नीचे आएगा, यहाँ पे अगर पॉइंट को ले लेते तो ये पॉइंट तो नीचे आता फिर, दैट इज वाई मे बी प्लस और माइनस, तो यहाँ पे मान लो पी पॉइंट यहाँ पे सिलेक्ट किया तो उस हिसाब से यहाँ पे वाई प्लस दिख रहा है, तो ये होगा वाई,
और ये होगा x कौन p पॉइंट ओरिजिन से जितना आगे है वेव जहां तक बढ़ चुका है टू रीच पॉइंट p दैट इज x. चलो दीज आर द वैल्यूज ऑफ x एंड y. देख रहे हो x के ऊपर डिपेंड करके y ऊपर हुआ. x अगर तुम कम ले लेते थोड़ा यहां तक ले लेते x तो यू कुड हैव रीच्ड अनदर पॉइंट से q जिसका y शायद नेगेटिव आता है यहां पे पिक्चर का हिसाब से y नेगेटिव आ रहा है. So depending on this distance x, the position of a particle on the wave, वो प्लस होगा, माइनस होगा, जीरो होगा. जीरो कहां पे होगा? These points. At these points it would be zero. So it will depend on where you are selecting the point. At what distance? That distance is x here, y here. So everything here clear कि यहां पे मैं x लिखा हूँ, यहां पे y लिखा हूँ. यहाँ पे a लिखा हूं एम्पलीट्यूड. दिस इज द एम्पलीट्यूड पार्ट. इसको भी लिख दो a. ये माइनस a, a माइनस a. पहले ये सारे चीजें डिस्कार्ड हो गया. k का बारे में साइड में बोला हुआ है. k क्या है? एंगुलर वेव नंबर. क्लियर फ्रॉम दिस पिक्चर? बस इतना ही करना है. एंड वी फाइनली डिराइव द इक्वेशन ऑफ अ प्रोग्रेसिव वेव. कैसा होगा? kx माइनस ओमेगा t. यहां पे एक चीज नीचे लिख कर रखो. नीचे लिखो एक चीज. इफ द वेव, कौन सा वेव? प्रोग्रेसिव वेव. मूव्स अलोंग, दैट इज प्रोपागेट्स अलोंग नेगेटिव एक्स एक्सिस, मतलब पीछे का तरफ जा रहा है. नेगेटिव एक्स एक्सिस इधर जा रहा वेव, ऐसे सामने ना जाके इधर जा रहा, इधर नेगेटिव एक्स एक्सिस. तो इफ द वेव प्रोपागेट्स अलोंग नेगेटिव एक्स एक्सिस, its equation is given by y equals to a, a to a ही होगा, sin, sin तो sin ही रहेगा, kx, इसका भी कोई difference नहीं होगा, वो जो omega t minus आया था, वो ही इस बार plus हो जाएगा, omega t उल्टा हो जाएगा, plus, क्यों? क्योंकि phase increase करता जाएगा, और ये second term जो आया, kx का बाद, that was nothing but a derivation of फेज डिफरेंस. तो फेज अगर इंक्रीज करेगा तो ए प्लस, डिक्रीज करेगा तो माइनस. तो अल्टीमेटली जनरल इक्वेशन क्या हुआ? जनरल इक्वेशन ये हुआ वाई इक्वल्स टू ए साइन, फिर हम लोग के एक्स लिखेंगे, फिर ओमेगा टी का प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है. इसके ऊपर बेस करके छोटा सा करो तो इसका आइडिया क्लियर होगा. लिख लिया हो ये जनरल? हाँ बोलो सर. और अगर नेगेटिव एक्स एक्सिस में जाएगा तो ही वो प्लस होगा. ठीक है, फिर से बता रहा हूं. देखो ये कौन सा लिखे माइनस एक्स एक्सिस, तब देखो ये ओमेगा टी कैसा हो गया प्लस. ठीक है, इसमें मैं एक चीज बिफोर वी गो फर्दर एक चीज और लिख कर रखो तो क्या कि इफ अ वेव इक्वेशन कंसिस्ट्स के एक्स प्लस माइनस ओमेगा टी, ये वाला टर्म अगर कंसिस्ट करेगा, टर्म अगर कंसिस्ट करेगा मतलब ऐसा टर्म अगर होगा तब क्या होगा? द वेव विल बी प्रोग्रेसिव. तो ही वो देख के हम लोग समझ पाएंगे कि वेव आगे बढ़ रहा है, प्रोग्रेसिव. फॉर एन एग्जाम्पल देखो, जो हम लोगों का सिलेबस में डेरिवेशन नहीं है पर हो तो सकता है, कंपिटेटिव एग्जाम भी दोगे. जैसे मैं एक इक्वेशन लिख रहा हूं y equals to, एक कांस्टेंट लिख दिया 5, फिर लिख दिया e to the power minus 3t plus 5x. बताओ अब ये प्रोग्रेसिव होगा कि नहीं होगा? विल इट बी प्रोग्रेसिव वेव कि एक ही जगह पे रुका हुआ रहेगा? Not progressive. Why? What logic?
this is the equation. We will look at this part. Does this part contain something into t and something into x? Sir, progressive. Progressive. Because it contains something into x and something into t. Now, that something, omega will be 2 pi and it may have some values. 10, 100, 2000, kuch bhi ho sakta hai omega. Similarly, k is a constant that also may possess any value. Uske liye chinta nahi. Chinta ye hai variables ko dekho. Time aur x, bola tha main ye dono variable hota hai jisko par depend karke phase change ho sakta hai. Okay. So, depending on that, it is carrying t and x, bhale sine ka equation nahi aaya, exponential equation aaya. Doesn't matter. Dono ek saath hai na? X aur t ek saath hai na, this term, to ye progressive hoga. Yes, this is progressive wave. When we talk about these progressive waves, a progressive wave na, aage jab badhta hai, then it may hit some rigid support, jo ki reflector bolte hai. Jaise ki, maan lo, this is a thread. ये थ्रेड ये एक स्टिक का साथ लगा हुआ है. ये क्या लोहा का एक स्टिक है. अब ये जो स्टिक का साथ लगा हुआ है बाय मींस ऑफ अ कॉलर. कॉलर किसको बोलते हैं, जैसे शर्ट का कॉलर होता है वैसे ये कॉलर है. ये बहुत ही खराब कॉलर हुआ. एक अच्छा सा कॉलर किसे बोलते हैं जो ड्रॉ नहीं किया जा सकता है ऐसे. अरे अच्छा हो गया, दिस इज अ कॉलर. आई मीन टू ड्रॉ दिस. दिस इज अ कॉलर. So, ये जो कॉलर है ये कॉलर का साथ ही लगा हुआ है ना. मैं एक हाथ से ना इसको ऊपर नीचे अप डाउन ऐसे करता रहा. सो आई क्रिएटेड अ वेव. अगर मान लो एक बार भी जर्किंग दिया ना ऐसे एक बार, तो वो ऐसा देखने में होगा. एक बार जर्किंग देके छोड़ दिए. सो दिस इज कॉल्ड अ पल्स. A single wave form is called a pulse. तो ये पल्स जेनरेट करके सामने जाएगा, सामने जाता रहेगा ऐसे करके आगे बढ़ते बढ़ते. When it reaches this point, ये पॉइंट के ऊपर डिपेंड करेगा कि इसका बिहेवियर कैसा होगा. कब? After death, death बोलो, after reflection. Reflection का बाद इसका बिहेवियर कैसा होगा. तो इसमें एक चीज को लिख के रखो, फिर हम लोग चर्चा करेंगे इसका. क्या? प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन. प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन. सुपरपोजिशन का प्रिंसिपल वो तो सिंपल है. आगे चल के थोड़ा हायर लेवल करोगे, आगे फिजिक्स लेके पढ़ोगे तो. अदरवाइज अभी बहुत सिंपल है. क्या? द इक्वेशन ऑफ द रिजल्टेंट वेव. रिजल्टेंट कहां से आ गया? एक ही तो वेव पैदा की है से. इसका रिजल्टेंट कहां से आ गया बता रहा हूं. तो इक्वेशन ऑफ द रिजल्टेंट वेव विल बी गिवन बाय, माने इक्वल्स टू द सम ऑफ द इंसिडेंट वेव्स. दिस इज प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन. हम लोग जब भी देखेंगे कि मोर देन वन वेव आ रहा है एक दूसरे के ऊपर, विल अप्लाई दिस आइडिया. तो नेक्स्ट पेज में जा रहा हूं. और यहां पे ना मैं उतना वो नहीं कर रहा हूं कि I'm not taking care that artistic picture. फिर से draw नहीं कर पाऊंगा. Normal picture draw कर रहा. देखो ये thread था. अब ये thread में ये था, ये था collar. Now इसको अगर vibrate करते now, तो यहाँ पे जो wave पैदा हुआ था ऐसे, ये wave आगे बढ़ते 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 when it reaches the collar, ये यहाँ पे आ जाएगा. यहाँ पे आ गया. इसको अब मत देखो, हाँ, ये फ्लैट हो चुका है. The energy and momentum of the wave has reached this point to the collar. Collar को जाके ये बोलेगा भाई साहब नीचे जाओ, ऊपर उठा, कुछ तो करो, मेरा पास एनर्जी है, लो इसको, absorb this. But collar is a fixed one. ये collar कैसा है? Fixed. अगर collar fixed होगा ना, कॉलर वही का वही रहेगा. मान लो कॉलर कौन है? एक रिंग है लोहा का, रिंग. वो इसका ऊपर से ये रिंग ऐसे देके रखे हैं इसका ऊपर से. तो अब ये वेव आके जब रिंग तक पहुंचा, तो रिंग तो कुछ नहीं होगा, रिंग विल स्टे एट इट्स पोजीशन. तो
वेव को लगेगा धक्का, आई मीन दैट वेव विल गेट रिफ्लेक्टेड बैक बाय दिस, ये इसका 100% एनर्जी अगर वापस कर देता है कि जाओ भागो यहां से भागो मैं नहीं मूव करूंगा, देन द रिफ्लेक्टेड वेव विल बी लाइक दिस, 100% एनर्जी अगर बैक कर देगा तो ऐसा होगा. एक क्वेश्चन आता है, व्हाट इफ इट डजंट रिफ्लेक्ट 100% एनर्जी, चलो 60% एनर्जी बैक कर दिया, 64% एनर्जी बाकी को ये एब्जॉर्ब कर लिया खुद, तब क्या होगा? तब होगा वी विल गो टू दैट. फर्स्ट तो ये सोचते हैं आइडियली क्या होगा, इफ इट रिटर्न्स बैक इट्स एनर्जी बीइंग अ फिक्स्ड वन, तो 100% एनर्जी लेके ये ऐसे रिटर्न करना शुरू करेगा, एंड विद टाइम ये थोड़ा दूर आने के बाद ऐसा होगा. That means ये जो दिख रहा है अभी, it will be back like this. तो ये जो picture दोनों का अगर एक साथ draw करेंगे कैसा दिखेगा? This is a solid reflector. ये fixed है. Fixed होने से अगर incident wave, मानो कोई और shape का दिखा रहा हूँ, ऐसा है. भी से क्या पता चलता है? Incident जा रहा था उधर. तो थोड़ा पीछे भी कर सकते. ये कौन है? रिफ्लेक्टेड. रिफ्लेक्टेड वेव फॉर्म ऐसा दिखेगा. कैसा दिख रहा है? उल्टा हो चुका है ये, बिकॉज ये जब जाके वेव जब जाके ऐसे करके जाते जाते इसको धक्का देगा, तब ये एनर्जी लेके ये एनर्जी वहां पर रिबाउंड करके नीचे से आएगा, ये जाएगा ऊपर से, धक्का खाने का बाद उल्टा हो जाएगा. उल्टा होने को क्या बोलते हैं हम लोग? उल्टा हो जाने को क्या बोलते हैं? इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड वेव फॉर्म, या तो लूप यहां पे बोल सकते हो, या तो इसी को बोलते हैं पल्स. दोनों का फेज डिफरेंस कितना होगा? 180 डिग्री. पाई, पाई माने 180 डिग्री घूम गया कौन? आदमी ना, स्टैंड, कोई नहीं. 180 डिग्री का मतलब है प्रोसेस 50% उल्टा हो गया पाई. और अगर ये मूवेबल होता तो ये वेव आया, मान लो ये वेव जा रहा है, जाते जाते यहां पे धक्का दिया, ये कौन है? कॉलर. कॉलर से क्या निकला है? रॉड. तो यहां पे अगर ऐसा होगा कि ये आपके कॉलर को ऐसे धक्का दिया, and this collar is movable, तो क्या हो जाएगा? इसका एनर्जी लेके ये कॉलर ऊपर उठ जाएगा, नीचे भी जा सकता है. मैं कोई एक प्रोसेस को लेता, मान लो ये ऊपर उठ गया कॉलर, बिकॉज इट इज मूवेबल, इसका रिस्पेक्ट में ये मूव कर सकता है आप या तो डाउन. तो वेव आके जब इसको हीट किया, मान लो एट दैट पॉइंट द वेव हैज अ टेंडेंसी टू मूव अप, तो कॉलर समेत ये रस्सी ऊपर उठ जाएगा, फिर कॉलर तो डाउन होगा ना, और जैसे डाउन हुआ और अपना पोजीशन में बैक कर गया और ये मूव नहीं करेगा, तो इसका एनर्जी कहां जाएगा? इट विल बी रिटर्न बैक टू द रोप और द थ्रेड और द स्ट्रिंग, उसको वापस कर देगा. कैसे? देखो ये आके ऐसे आके इसको उठाया, फिर ये गिरा, तो जैसे आया था वेव वैसे ही बैक हो जाएगा. मतलब आई एम चेंजिंग द कलर, चलो ऐसा कलर ले लेता हूं. तो ये वेव ना ऐसा करके रिटर्न करेगा ऐसा. मैं थोड़ा साइड से ड्रॉ कर रहा हूं सो दैट इट इज विजिबल, और कोई कारण नहीं. इसका एम्पलीट्यूड सेम रहेगा इफ नो एनर्जी लॉस इज देयर. ठीक है, तो ये मूव कर जाएगा और फिर से जैसा वेव था इंसिडेंट वैसा ही वेव होगा रिफ्लेक्टेड. ये होगा रिफ्लेक्टेड, और ये पिंक कलर का कौन है? इंसिडेंट. तो इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड वेव सेम ही होगा, तो दोनों में फेज डिफरेंस. व्हाट वुड बी द फेज डिफरेंस? एनी गेस? नो गेस, कॉन्फिडेंस, दैट इज 0 degree, नो फेज डिफरेंस. जैसा आया था वैसे ही वापस गया, माने क्या है? माने
आइडिया को समझो, अगर कोई पॉजिटिव वाई एक्सिस होके आता है, रिफ्लेक्ट करता है, और रिफ्लेक्ट करने का बाद नेगेटिव वाई एक्सिस होके वापस जाता है, तो इसका माने हुआ ये उल्टा हो गया। उल्टा होने का मतलब फेज डिफरेंस कितना है, पाई। लेकिन अगर ऐसा हुआ कि जैसे आ रहा था ये जो रिफ्लेक्टेड वेव है वो वैसे ही वापस लौट के जा रहा है, तो रिफ्लेक्टेड वेव वहां पे नहीं भी ड्रॉ कर सकते। वी कैन ड्रॉ द रिफ्लेक्टेड वेव अ लिटिल अहेड या तो लिटिल बिहाइंड, कहीं पे भी ड्रॉ कर सकते। ये रिफ्लेक्टेड वेव वापस जा रहा है, इसको बोलेंगे इंसिडेंट वेव। ऐसा कब होगा, यहां पे जो कॉलर है ये कॉलर मूवेबल, और ऐसा कब होगा यहां पे जो कॉलर है ये कॉलर फिक्स्ड। सिंपल आइडिया बनाओ, फिक्स्ड होने से उसको उल्टा कर देगा, फेज डिफरेंस पाई, और अगर मूवेबल है तब वो एडजस्ट कर लेगा अपने आप को, जैसे आ रहा था उसको हेलो भाई साहब बोल के वैसे ही वापस भेज देगा। That means no phase difference in this case. ठीक है, ये पिक्चर जो है, ये पिक्चर सेम है। सिर्फ एक चीज याद रखो। हाँ बोलो, बोलो। सर बोलतेलाम एक बार ये fixed जो ये पिक्चर तक चलो उधर एक बार देखा मैं हमारे चेचे स्मार्ट। देखा ची। अच्छा, सुनो एक चीज से बोलना चाहता हूँ, वो है यहाँ पे ना, ये लिख के रखो तो बहुत इम्पोर्टेंट है। एम्पलीट्यूड इसका कितना है ए, मतलब ये वेव जब आ रहा था ए ऊपर या तो ए नीचे, जब रिटर्न करेगा तब भी ए ऊपर ए नीचे, बट जो मूवेबल कॉलर है या तो रिंग, मूवेबल रिंग लिख दो नहीं तो बाद में भूल जाओगे ये है क्या। ये मूवेबल रिंग जो है वो जब रिसीव करेगा ना इसको, तो ये डबल हाइट उठ जाएगा ऑफ द एम्पलीट्यूड। शॉर्ट क्वेश्चन एमसीक्यू, याद नहीं रखो इसको, समझो भी। I'll show you. देखो, अच्छा तुम्हें कौन-सा बोल चले गो? ए पेज टा बोल चले? अच्छा, अच्छा। इटा तो इटा इंसिडेंट होलो और इटा होलो रिफ्लेक्ट। बोले? यस सर। ठीक है, चलो। तो उसको समझने के लिए ये लिख के रखो, लिखो y equals to y1 plus y2, ठीक है। अब लिखो for fixed collar या तो ring, जो भी लिखोगे, for fixed ring क्या होगा, जो fix है उसका displacement कितना होगा, when the wave reaches that collar उसका displacement कितना होगा, कुछ भी नहीं होगा, zero होगा, वो fixed है तो y zero होगा। लेकिन हम लोग जानते हैं कि y equals to तो y1 plus y2 होता है, यहाँ पे can you distinguish y1 and y2, y1 माने equation of the incident wave, y2 माने equation of the reflected wave। अगर सोच के देखो, मैं अगर हाथ को ऐसा करता ही गया, even after the wave hits this, comes bouncing back, that means returning, अब क्या हो रहा है, I'm keep going on producing the wave, so the wave continues to hit this ring and come back, तो अब तो सेम रस्सी में द थ्रेड दैट आई एम यूजिंग हियर, दैट सेम थ्रेड इज अलाउइंग टू वेव्स टू पास थ्रू इट टुगेदर साइमल्टेनियसली। कैसे, एक वेव तो इंसिडेंट दूसरा रिफ्लेक्टेड, दोनों तो एक साथ जा रहा है, दैट इज देयर आर मोर देन वन वेव। और तब क्या करते हैं, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन, और उसमें क्या बताता है, वाई इक्वल्स टू आर वन प्लस वाई टू। अब जो भी इसका ऊपर आएगा तो दैट कॉलर ऑल्सो लाइज ऑन द वेव, तो कॉलर विल आल्सो फॉलो दिस इक्वेशन, तो कॉलर के लिए y कितना, हमेशा जीरो, कॉलर कैन नॉट मूव, श्राप है इसमें, आई मीन दे ऑलवेज जीरो होगा। सो फ्रॉम दिस कैन यू अंडरस्टैंड, इफ वी राइट वन टू बी इंसिडेंट, y1 को मैं क्या लिख दिया, y इंसिडेंट जो गिरा था, और y2 को मैं लिख दे रहा हूं y r माने रिफ्लेक्टेड। तो यहां से क्या, वाई आर का इक्वेशन ऐसे हो जाएगा, जीरो माइनस वाई इंसिडेंट, दैट मीन्स नेगेटिव ऑफ वाई इंसिडेंट,
होगा तो नेगेटिव ऑफ वाई इंसिडेंट। अब बताओ इंसिडेंट वेव का ये जो वन है इसको बोलेंगे इंसिडेंट वेव। इंसिडेंट वेव का इक्वेशन अगर ऐसा मान लेते हैं वाई इक्वल्स टू, याद करो प्रोग्रेसिव वेव था, व्हाट वाज द इक्वेशन गिवन बाय, वी डिराइव दैट वाई इक्वल्स टू ए साइन, कॉस भी कर सकते हो नो प्रॉब्लम साइन, फिर के एक्स, और अगर ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस में जा रहा है प्लस होगा कि माइनस, माइनस ओमेगा टी। ये था इक्वेशन किसका, वाई इंसिडेंट। तो इसका इक्वेशन क्या होगा रिफ्लेक्टेड का, जस्ट नेगेटिव ऑफ दैट हो गया। सोच सकते हो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इसमें चार मार्क्स मिलेगा सिर्फ इतना आइडिया, सिर्फ एक लाइन अप्लाई करने से। सो माइनस ऑफ दिस थिंग ए साइन के एक्स माइनस ओमेगा टी माइनस ऑफ दिस, ये माइनस को अगर एब्सॉर्ब कर लेगा ना साइन, तो जानो तो साइन माइनस थीटा इक्वल्स टू माइनस ऑफ साइन थीटा, ऑटोमेटिक ओमेगा टी प्लस हो जाएगा ना, और बोला था ना मैं कि इधर माइनस ओमेगा टी लेकिन इधर प्लस, मैच कर रहा है। एनीवे धीरे धीरे और सीखोगे, देखो फर्स्ट टाइम सीखने से ऐसा लगता है। चलो नेक्स्ट पार्ट में चलते हैं। राइट इंटेंसिटी ऑफ अ वेव, इंटेंसिटी ऑफ अ वेव, इसको थोड़ा सा सीख लेते हैं, कुछ साम्स बनेगा, टू मार्क्स मिलेगा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, यही फोर मार्क्स का, और जिसमें टाइम ही नहीं लगा आई विल शो यू टेक्निक्स। तो पहले इसको लिखो इंटेंसिटी ऑफ अ वेव आई, इंटेंसिटी का माने क्या होता है पहले सीखते हैं, फिर फॉर्मूला सीखेंगे, पहले तो कुछ आइडिया बनाते हैं, फीलिंग्स कुछ रियलाइजेशन विजुअलाइजेशन, देखो ऐसा लिखो इंटेंसिटी का माने होता है द एनर्जी पासिंग थ्रू यूनिट एरिया। यूनिट एरिया का क्या माने है, टीवी चला है, टीवी में कोई प्रोग्राम चल रहा है, तो टीवी स्पीकर से, टीवी का स्पीकर से जो साउंड निकल के जा रहा है ऐसे करके साउंड निकल के जा रहा है, तो दैट इज फ्लोइंग थ्रू अ सर्टेन एरिया, इतना एरिया में से टीवी का टोटल साउंड निकल रहा है, तो वन वन एरिया में से कितना कितना साउंड एनर्जी निकल रहा है, दैट इज कॉल्ड एनर्जी पर यूनिट एरिया। तो एनर्जी तो निकलता ही जाएगा, कल ये बढ़ता ही जाएगा क्या इंटेंसिटी धीरे धीरे ना, एनर्जी पर यूनिट एरिया पर सेकेंड, दैट मींस पर यूनिट टाइम, दैट इज पर सेकेंड, एक एक सेकेंड में जितना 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 करके एनर्जी निकलता जा रहा है पर यूनिट एरिया फ्रॉम अ सोर्स, एक सोर्स से एनर्जी निकल रहा है, सोर्स क्या हो सकता है स्पीकर हो सकता है ना, टीवी हो सकता है, तो फ्रॉम दैट सोर्स द एनर्जी साउंड एनर्जी दैट इज कमिंग, लाइट एनर्जी दैट इज कमिंग, हीट एनर्जी दैट इज कमिंग, ये तीनों ही करेंगे हम लोग, साउंड अभी करेंगे, हीट इसका बाद करेंगे और लाइट क्लास 12 में करेंगे। तो ये जो सोर्स से एनर्जी निकल के आ रहा है द एनर्जी पासिंग थ्रू यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम इज कॉल्ड इंटेंसिटी। तो एनर्जी दैट मींस ई एरिया ए टाइम टी, इसका यूनिट सोच लो जूल मीटर स्क्वायर सेकेंड, जूल पर सेकेंड को हम लोग क्या बोलते हैं, जूल पर सेकेंड को क्या बोलते हैं वाट। तो देखना कभी टीवी खरीदने जाओगे वहां पे स्पेसिफिकेशन में ये जरूर लिखा हुआ रहेगा कितना वाट पर मीटर स्क्वायर है, क्या उसका इंटेंसिटी हो गया, इंटेंसिटी से परिचय हो गया। नाउ इंटेंसिटी का फॉर्मूला देखो हाफ, आई विल नॉट से कि ये फॉर्मूला एकदम रात जग जग के याद रखो, ना ना याद रखने का उतना जरूरत नहीं है, बट ट्राई इट, अदरवाइज जो याद रखना है आई विल टेल यू, और वो ऐसे ही याद हो जाएगा क्यों, विल डू वन और टू न्यूमेरिकल। लिखो इसको आई इक्वल्स टू हाफ ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर ए एम्पलीट्यूड, रो रो डेंसिटी इनटू वी, वी वेलोसिटी ऑफ वेव, वेव का स्पीड, जितना स्पीड से वेव आगे बढ़ रहा हो गया इतना ही। If omega of a wave is constant, the density of the medium the wave is passing through and the velocity of the wave through that medium, I mean speed of the wave is constant. तो सारे अगर constant हो गए, तो variable कौन बचा? Amplitude.
So direct relation between intensity and amplitude is I proportional to A square. That means more the amplitude, more the intensity is. That means, chota sa story hai sir, hero hospital mein bharti hai. Villain bahut pitai gaya uska. Ye uska graph tha. Piche dikha raha hai screen hai. Hero soya hua hai. Piche graph aisa. Mummy aa gaye hospital mein. Beta uth ja. Jab dikha gaya ho, tum sher ho. Jaise mummy aaye, हीरो का ग्राफ ऐसा हो गया। मान लो इसका एम्पलीट्यूड ए था, अभी मम्मी आने के बाद इसका एम्पलीट्यूड हो गया 3 ए। तो बताओ ये वेव का अगर इंटेंसिटी I1 था और ये वेव का I2, तो बोल सकते हो I2 by I1 ये रेशियो कितना होगा? बताओ स्टोरी से फिजिक्स ही को। स्टोरी आई टोल्ड यू अ स्टोरी। दिस इज अ वेव ऑफ एम्पलीट्यूड ए, माने ए ऊपर ए नीचे। This is another wave of amplitude 3A, 3 times the amplitude of the previous one. 9 is 2. Yes. 9 is 1. Yes. 9 is 2. Very good. Because we know I proportional to A square. So, I2 by I1 would be given by A2 by A1 is ka whole square. Ab A2 mane 3A, A1 mane A is ka whole square. That is 9. So the ratio would be 9:1. ऐसा questions क्या आ सकता है? इतना easy आ सकता है? आ भी सकता है. Otherwise ये आ सकता है. ये एक wave है. इसका equation ऐसे दिया हुआ है. 3 sin 5x - 30t. ये दूसरा equation है. y2 = 4.5 sin 8x - 5t. Equation 1, equation 2. The intensity of the first wave is I1. The intensity of the second wave is I2. What is the ratio? I1 is to I2. बाप रे, इतना कुछ दे दिया सर, आप सिखा रहे इतना इजी चीज, देने का टाइम इतना टफ. अरे इजी है. फर्स्ट इक्वेशन का एम्पलीट्यूड कितना? साइन टर्म छोड़ के बाकी को एम्पलीट्यूड बोलो थे. सेकंड इक्वेशन का एम्पलीट्यूड कितना? 4.5 साइन टर्म छोड़ के बाकी एम्पलीट्यूड. सो हम लोग जानते हैं कि I1 by I2 I proportional to A square, एम्पलीट्यूड का स्क्वायर. तो एम्पलीट्यूड 1 by एम्पलीट्यूड 2 का होल स्क्वायर. एम्पलीट्यूड 1 3, एम्पलीट्यूड 2 4.5, रेशियो का होल स्क्वायर. सो 4:9. यस, राइट आंसर. दिस इज 3 और ये कितना हो जाएगा? 9/2. 3 3 9, 2/3 का होल स्क्वायर आ रहा है. एकदम राइट आंसर. 4:9. देख रहे हो? तो देखने में ये किसी को अगर दिखाओगे, दोज हु हैव नॉट अंडरस्टूड दिस चैप्टर और दिस आइडियाज, नहीं है उसको ये साम दिखाओगे, उसको समझ में नहीं आएगा कहां से ये सब क्या हो गया. But now that you have understood this, तो इजी है, बच्चों का खेल लगेगा. अच्छा ये है, देखते हैं, या तो ये खेल नहीं है, नहीं तो तुम लोग बच्चे नहीं हो. अब दे रहा हूं जो सम वो है ये. Let me see this. y = 2, very simple equation. y = 2 sin 30 pi t. y2 sin 30 pi t minus plus 2 cos 30 pi t. Equation 1, equation 2. बताओ I1 = I2 कितना है? बच्चों का खेल है. ठीक, देखो फर्स्ट इक्वेशन का एम्पलीट्यूड A1 = 2, इसमें कोई प्रॉब्लम. सेकेंड इक्वेशन जो है ना, आई जस्ट वॉन्ट टू रिमाइंड यू वंस, बिकॉज वी आर अगेन गोइंग टू अप्लाई दिस नेक्स्ट थ्योरम में, इसको अप्लाई करेंगे, उसलिए एक बार रिवाइज कर लेते हैं. इफ वी हैव एन इक्वेशन गिवन बाय दिस थिंग ए साइन समथिंग और समथिंग में जो भी रहे, डोंट वरी, प्लस बी कॉस सेम थिंग,
साइन समथिंग और कॉस समथिंग, लेकिन साथ में क्या है, दो कॉन्स्टेंट्स ए एंड बी, फिक्स वैल्यू कॉन्स्टेंट्स. तो दिस कैन बी रिटन एज रूट अंडर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, ये किए थे हम, इनटू साइन, मतलब वो वैल्यूज का रूट ओवर स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर कर देना, इनटू साइन, जो एंगल दिया हुआ है ना ओमेगा टी, नोटिस करो द एंगल दैट हैज बीन गिवन हियर ओमेगा टी फॉर बोथ, वो तो होगा ही होगा, उसका साथ में कुछ एक आर्बिट्ररी एंगल आ जाएगा, मतलब एक ऐसे ही कुछ एंगल आ जाएगा, मान लो अल्फा बीटा कुछ भी लिख दो, तो कुछ भी लिखने से तो होगा नहीं, फिजिक्स है. तो यहाँ पे ये अल्फा जो होगा उसका टैन अगर लेंगे, टैन अल्फा, वो हो जाएगा बी बाई ए. सो इफ देयर इज एन इक्वेशन लाइक दिस, समथिंग साइन समथिंग कॉस, तो उसका नेक्स्ट लाइन में हम लोग डायरेक्ट ऐसा लिख सकते हैं विदाउट शोइंग द मैथमेटिकल डिटेल्स, जहां पे रूट ओवर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर कर लेना, ये क्या हो जाएगा बोलो तो, उसका एम्पलीट्यूड, न्यू एम्पलीट्यूड, और साथ में साइन का ही रखना, कॉस भले उसमें रहे बट जस्ट ट्राई टू रिप्रेजेंट दिस एज अ फंक्शन ऑफ साइन. देन यू हैव टू डू व्हाट, ओमेगा टी जो एंगल है उसको तो लिखना ही, प्लस कुछ एक एंगल लिख देना जो तुमको अच्छा लगे, वो एंगल को बोल देना कि टैन ऑफ दैट एंगल इज गिवन बाय बी बाय ए. बी कौन है, ए कौन है, बी है कॉस का साथ जो है, ए कौन है साइन का साथ जो है, बस ये है माने. तो ये यहां पे कैसे काम आएगा, आएगा ना, ये जो सेकेंड इक्वेशन है उसी में दिख रहा है कि साइन समथिंग और कॉस सेम थिंग है. अच्छा दैट मीन समथिंग साइन ओमेगा टी, समथिंग कॉस ओमेगा टी. अच्छा कॉस ओमेगा टी का साथ तो टू है, समझ में आ रहा है, साइन ओमेगा टी का साथ कौन है, मैं तुम लोगों को बोला था जिसका कोई नहीं होता उसका कौन होता है, वन होता है, दैट मींस ये वन होगा. सो इट्स एम्पलीट्यूड इज गिवन बाय, इसका एम्पलीट्यूड ए टू विल बी गिवन बाय, एम्पलीट्यूड का क्या फॉर्मूला था, ये था नेट एम्पलीट्यूड या तो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड. A2 equals to following this idea, iska amplitude ho jayega dekho root over this square mana 1 square plus this square mana 2 square, to kitna ho jayega root over 5. I'm very happy that you answered so fast, very happy. So A1 mil gaya 2, A2 मिल गया रूट 5, तो I1 by I2 एक बार लिख लो, A1 by A2 का होल स्क्वायर एंड देन जस्ट पुट द वैल्यूज 2 और इसका रूट 5 होल स्क्वायर, दैट इज 4 और ये कितना हो गया 5. सो 4:5 दैट इज द रेशियो ऑफ द इंटेंसिटीज, 4:5. इंटरफेरेंस टेक्स प्लस when two waves from two sources incident on each other from the same side of the medium. As मानो ये एक wave है, ये एक wave का amplitude है मानो A1, और ये जो wave है इसका amplitude है slightly different amplitude, या तो same amplitude होने से भी चलेगा. ये दो waves अलग-अलग से आके एक ही medium में अगर गिरता तो क्या होता है कि resultant wave ये medium में कहीं पे maximum होता है amplitude, कहीं पे कम होते हो तो minimum, फिर कहीं पे maximum, फिर कहीं पे minimum. ऐसे इंटेंसिटीज का बढ़ता जाता है, कम होता जाता है. द पॉइंट्स एट व्हिच एम्पलीट्यूड सबसे ज्यादा हुआ, जैसे कि ये पॉइंट में देखो इतना एम्पलीट्यूड हो गया सबसे ऊपर, और द पॉइंट्स एट व्हिच एम्पलीट्यूड मिनिमम हो गया, जैसे यहां पे देखो एम्पलीट्यूड मिनिमम है, ये मिनिमम. तो देखो यहाँ पे हो क्या रहा है, मैं पॉइंट्स को लिख रहा हूँ. नंबर वन, टू वेव्स आ रहा है, कैसा एम्पलीट्यूड, कैसा स्लाइटली डिफरेंट
मल्टीट्यूड सेम भी हो सकता है, लेकिन दोनों का वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी ये सब सेम हो। मान लो दो सेम साउंड आ रहा है, सेम साउंड फ्रॉम सेम सोर्सेस, लेकिन एक थोड़ा ज्यादा इंटेंसिटी लेके आ रहा है, एक थोड़ा आस्ते आ रहा है, तो इंटेंसिटी कम ज्यादा माने क्या, एम्पलीट्यूड कम ज्यादा, ऐसा दो वेव आके एक मीडियम के ऊपर गिरा। अब मीडियम किसका बात सुनेगा, इसका ना इसका, तो बोलेगा भाई साहब आप लोग पहले रिजल्टेंट ठीक कर लो। तो रिजल्टेंट वेव जैसा होगा उस हिसाब से ये मीडियम जो है स्ट्रेट वो अब ऐसे वाइब्रेट करने लगेगा, कैसे, कहीं पे एम्पलीट्यूड मैक्सिमम, कहीं पे डिक्रीज करते करते मिनिमम, फिर मैक्सिमम, फिर मिनिमम, कहीं पे माने क्या, कहीं पे माने डिपेंडिंग ऑन द डिस्टेंस, जितना दूर जाओगे उस हिसाब से तुमको मिलेगा मैक्सिमम एम्पलीट्यूड पार्टिकल्स या तो मिनिमम एम्पलीट्यूड पार्टिकल्स। तो कहां पे ये मिलेगा, एट व्हाट डिस्टेंस, डिस्टेंस माने एक्स का बात कर रहा हूं, एक्स एट व्हाट डिस्टेंस ये सब होगा। तो इफ टू वेव्स स्लाइटली डिफरेंट एम्पलीट्यूड या तो सेम बट सेम फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ लेके अगर आएगा, कैसे, नाउ फ्रॉम सेम साइड ऑफ द मीडियम, मतलब क्या कि मीडियम का या तो दोनों ही लेफ्ट साइड से आए या तो दोनों ही राइट साइड से आए, ऐसा होना चाहिए, ठीक है, आया, फिर क्या हुआ, फिर ना ऐसा होगा कि अगर दोनों ऐसे आके गिरा तो ऐसा होगा कि द एम्पलीट्यूड ऑफ द रिजल्टेंट वेव, ऑफ द रिजल्टेंट वेव एट सम पॉइंट्स, कौन सा पॉइंट्स वो देखेंगे अभी, एट सम पॉइंट्स विल बी मैक्सिमम। ये पिक्चर में कहां है, यहां पे और यहां पे, यहां यहां पे मैक्सिमम हो रहा है, एम्पलीट्यूड विल बी मैक्सिमम एंड एट सम पॉइंट एम्पलीट्यूड कैसा होगा, मिनिमम। तो ऐसा अगर एम्पलीट्यूड वैरी करता रहेगा तो इस फेनोमेना को हम लोग इंटरफेरेंस बोलेंगे, इस फेनोमेना को इंटरफेरेंस बोलेंगे। और द पॉइंट्स ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लिख के रखो, द पॉइंट्स एट विच एम्पलीट्यूड माने रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड, रिजल्टेंट, द रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड बिकम्स मैक्सिमम, दैट इज ए मैक्स। सो द पॉइंट्स एट विच द एम्पलीट्यूड, रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड बिकम्स मैक्सिमम कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, at which the resultant amplitude destructive interference takes place, destructive interference over.
कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होने से अगर साउंड आता है तो जोर का साउंड सुनाई देगा, और अगर डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है तो अगर साउंड वेव की बात करें तो वहां पे वी विल हियर अ वेरी फेंट साउंड, साउंड आस्ते हो जाएगा, साउंड जोर का होगा, फिर साउंड आस्ते हो जाएगा, फिर जोर का होगा। ऐसा फिनोमेना को बोलते हैं इंटरफेरेंस। तो ये इंटरफेरेंस अगर होगा कहां कहां पे जोर का साउंड, कहां कहां पे आस्ते साउंड, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होने का कंडीशन क्या है, डिस्ट्रक्टिव होने का कंडीशन क्या है, ये हम लोग गोइंग टू डिराइव। तो अभी हम लोग जो डिराइव करने जा रहे हैं वो है इक्वेशन एक बनाएंगे, वहां से हम लोग ये कंडीशंस निकालें। तो इंटरफेरेंस का अब मैथमेटिकल ट्रीटमेंट करेंगे। मैथमेटिकल ट्रीटमेंट तो इसमें लिखो लेट टू वेव्स, दो अब साउंड वेव्स आ रहा ऑफ सेम वेवलेंथ बट एम्पलीट्यूड amplitudes क्या क्या A1 and A2 are incident, ठीक है, बस इतना लिख दो are incident। The equations of the wave इंसिडेंट वेव्स लिखना, कभी कभी साम में ये निकाल ले देता है, इंसिडेंट वेव का इक्वेशन लिखो। सो द इक्वेशंस ऑफ द इंसिडेंट वेव्स, जो वेव्स एक दूसरे के ऊपर गिरा क्या क्या होगा, y1 फर्स्ट का, y2 सेकंड का, क्या क्या होगा भाई, वही होगा जो प्रोग्रेसिव वेव में सीखे, जो आगे चल के एक दूसरे के ऊपर गिरेगा वो वेव्स को कैसा वेव्स बोलते हैं, प्रोग्रेसिव वेव्स। तो प्रोग्रेसिव वेव में ऐसा होगा, kx सामने जा रहा है x एक्सिस में माइनस a2, ये भी सामने जा रहा है सेम साइड ऑफ द मीडियम से आ रहा, देखो ये क्या लिखे थे, सेम साइड्स अगर आ रहा है तो दोनों ही तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस में जा रहा है, इसका भी वही होगा, तो दोनों का सेम ही इक्वेशन होगा, 100% सेम लेकिन नहीं होगा। तो क्या डिफरेंस आएगा, डिफरेंस ये आएगा कि कौन कितना पाथ ट्रेवल करके आ रहा है उसके ऊपर डिपेंड करके दोनों में एक फेज डिफरेंस हो सकता है। जैसे कि मान लो ये एक मीडियम, ये कौन है मीडियम, अब ये मीडियम में सोर्स S1 से एक साउंड ऐसे आया और सोर्स S2 दूर है, यहां से एक साउंड ऐसे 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 करके आया, तो ये जो जितना रास्ता ट्रेवल किया X1, ये जितना रास्ता ट्रेवल किया X2, दे आर डिफरेंट। सो हम लोग एकदम शुरू में सीखे हैं कि इफ देयर इज अ पाथ डिफरेंस बिटवीन द टू ट्रेवलर्स, यहां पे कौन है साउंड वेव्स, देन देयर मस्ट बी अ फेज डिफरेंस बिटवीन, वो फेज डिफरेंस को हम लोग यहां पे लिखेंगे फाई नॉट। मान लो इसका फेज उससे फाई नॉट अलग है, डिफरेंट। अब लिखो अकॉर्डिंग टू प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन, अकॉर्डिंग टू प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन, equation of the resultant wave, equation of the resultant wave, दोनों मिलके जो wave बनेगा is given by, कैसे मिलेगा, y equals to, y माने equation of the resultant wave, y equals to y1 plus y2, ये हो जाएगी हम लोगों का इक्वेशन। नेक्स्ट पेज में ये करो कि देयरफॉर, चलो इक्वेशन बनाना शुरू, अब थोड़ा सा मैथमेटिक्स लगेगा, y1 का वैल्यू पुट करो।
ये जो पार्ट है ना इसका, इसको ऐसा करके सोचो। क्यों ऐसा करके क्यों सोचेंगे? बिकॉज वी वॉन्ट टू अप्लाई साइन ऑफ ए प्लस बी टाइप का फॉर्मूला, साइन ए प्लस बी, साइन ए कॉस बी प्लस कॉस ए साइन बी। तो इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, फाइन नॉट को बी मान लो और इसको ए मान लो, तो देखो तो क्या आ रहा है। थोड़ा रियलाइज करो, क्या नोटिस करो कि ये जो है ना, और ये जो है ना, मैं ऐसे ही ब्रैकेट में नहीं रखा, थोड़ा इसको देखो, समथिंग साइन ओमेगा टी प्लस समथिंग कॉस ओमेगा टी होने से वो इक्वेशन को नेक्स्ट लाइन में ऐसे लिखा जा सकता है कि y इक्वल्स टू रूट ओवर ऑफ समथिंग प्लस समथिंग स्क्वायर स्क्वायर करके इनटू साइन ऑफ, वो जो एंगल है ओमेगा टी वो तो लिख दिए, प्लस एक आर्बिट्ररी एंगल लिख दिया अल्फा, कुछ भी एक एंगल लिख दे, वो एंगल b / a होगा और बात है, बाकी इसको ऐसे लिखा जा सकता है, समथिंग साइन समथिंग कॉस कैन बी रिटन लाइक दिस, समझाए थे, सम बनाए थे। नाउ लेट अस डू दिस। ये दाग कहां से आ गया भाई, तू हट जा, नहीं हट रहा, ठीक है, रहने दो, जिद्दी है, पूरा पो करना पड़ेगा इसको। एनीवे लेट अस बी बैक हियर, हम लोग यहां पे थे। डज इट अपीयर लाइक सेम थिंग? ये जो है इसको मान लो ए, और ये जो है इसको मान लो बी, तो ये कैसा आ गया, ए साइन दिस मच प्लस बी कॉस सेम, a sin something plus b cos something क्या होता है, equals to root under root over a square plus b square कर लेते हैं, a1 plus a2 cos phi naught, ये हो गया square plus b square, ये bracket का अंदर जो था a2 sin phi, इसका होल स्क्वायर हो गया, एंड देन बाकी का टर्म को साइन ऑफ समथिंग बोल के छोड़ देंगे। समथिंग माने कितना, समथिंग माने जितना है वो तो लिखेंगे ही, के एक्स माइनस ओमेगा टी प्लस कुछ अल्फा बीटा लिख के छोड़ो, रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड जो हम लोग ए आर से लिखे हैं इज मैक्सिमम, ये रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड मैक्सिमम कब होगा, मैक्सिमम तो एक्सप्रेशन में देखो, एक्सप्रेशन में ए वन क्या था, क्या ए वन, ए वन था ये एक वेव जो आ रहा था ऐसे, उसका एम्पलीट्यूड, तो वेव जो होता है उसका एम्पलीट्यूड अगर एक बार ए वन हो गया वो तो ए वन लेके ही आता रहेगा कॉन्स्टेंट। ए टू क्या था, ए टू तो दूसरा जो सोर्स था एस टू, उससे निकला हुआ वेव का एम्पलीट्यूड था, तो इसका जो भी एम्पलीट्यूड होगा वो भी तो कॉन्स्टेंट होगा, एक बार निकल गया A2 होके अब तो चेंज नहीं हो सकता ना, तो इसलिए A2 एंड A1 आर कांस्टेंट। ये सब को ऊपर डिपेंड नहीं करेगा, डिपेंड करेगा phi naught का ऊपर, कितना फेज डिफरेंस लेके एक दूसरे के ऊपर गिरा। मैं एक पिक्चर ड्रॉ किया था कि एक सोर्स यहाँ पे एक सोर्स यहाँ पे, तो दोनों का पाथ डिफरेंस जैसा होगा उस हिसाब से बनेगा दोनों का फेज डिफरेंस, एंड डिपेंडिंग ऑन दैट फेज डिफरेंस phi naught विल
have different values. So AR will become maximum is if cos phi naught is maximum. नीचे लिखो, ये तभी मैक्सिमम, ए वन ए टू तो फिक्स है, कॉस फाइ नॉट अगर मैक्सिमम हुआ तो ये लेफ्ट साइड भी मैक्सिमम होगा. ओके, दैट इज, अब कॉस फाइ नॉट का मैक्सिमम वैल्यू होता कितना है भाई, साइन कॉस का तो मैक्सिमम वैल्यू वन जानते हैं. ओके, वन होगा, दैट इज फाइ नॉट जो होगा वो कितना होगा बोलो तो, कॉस कितना डिग्री, वन होता है, बहुत टफ क्वेश्चन. कॉस कितना डिग्री, वन, जीरो डिग्री. अच्छा, और cos 2 पाई कितना, 1, 2 पाई करके बढ़ाता जाओ, मैं समझाया था सर्कल में, समझाया था, एक एक बार घूम के आएंगे cos का वही वही वैल्यू फिर से वापस आएगा. एक बार घूम के आने का मतलब कितना एंगल बढ़ना, 2 पाई, दैट मींस 2 पाई बढ़ाते जाओ सेम वैल्यू आता रहेगा, तो 4 पाई हां होगा, 6 पाई होगा, 8 पाई. तो इसको क्या ऐसे लिख सकते हैं, एक इवन नंबर इनटू पाई, क्यों नहीं लिख सकते, 2 पाई करके तो बढ़ रहा है, दैट इज इवन नंबर ऑफ पाई. अब फाई नॉट का कुछ वैल्यू सीखे थे आज का क्लास में, 2 पाई बाय लैम्डा इनटू डेल्टा एक्स, याद है, और रेस करने वाला दो आदमी था ए और बी, उससे ये फॉर्मूला सीखे थे, 2 पाई बाय लैम्डा इनटू डेल्टा एक्स, कौन है, फाई नॉट शुड बी इक्वल टू, फॉर एनथ के लिए क्या हो जाएगा, 2n व्हिच इज एन इवन नंबर ऑफ पाई, अदरवाइज मैथ्स में जनरल सॉल्यूशन में भी करोगे, अदरवाइज मैं बोल रहा हूं सिंपल आइडिया से करो, कॉस का 0 डिग्री में होता है 1 वैल्यू, तो फिर से 2 पाई एंगल बार-बार वही वैल्यू रिपीट होता जाएगा, तो 2 पाई 4 पाई 6 पाई का nth वैल्यू कितना होगा, 2n पाई, even number of pi. अब ना 2 cancel करो, pi pi cancel करो, देखो बहुत अच्छा लगेगा, लगेगा हाँ अब क्लास करके मजा आ रहा है. तो anyway, from this let us find this delta x, कितना आ गया, n lambda, n कैसा नंबर है बोलो तो, n odd ना even, n कैसा नंबर है बोल नहीं सकते, we cannot say, n तो कुछ भी हो सकता है, 1 2 3 4 5 6 7 कुछ भी हो सकता है, 2n even होगा, 2n, तो यहाँ पे तो 2n नहीं है, लाते हैं, चलो लाते हैं, कैसे, n आ गई है, इसको 2n कैसे कर देंगे, भूलने हो जाएगा, नहीं होगा, ऐसे कर देंगे, that means, अच्छा बताओ, amplitude maximum होने से, क्या ये बोल सकते हैं कि, मैं लिख देता हूं, इफ ए आर इज मैक्सिमम एम्पलीट्यूड देयरफॉर इंटेंसिटी इज मैक्सिमम, कैसे बोल सकते हैं ये, इंटेंसिटी कहां से आ गया, एक रिलेशन बता दे, आई प्रोपोर्शनल टू ए स्क्वायर, साम भी बनाया तुमने, एम्पलीट्यूड ज्यादा तो इंटेंसिटी भी ज्यादा, तो एम्पलीट्यूड मैक्सिमम तो इंटेंसिटी मैक्सिमम. अब बताओ साउंड का इंटेंसिटी मैक्सिमम माने क्या, जोर का साउंड ये सुनाई देगा कब, जबकि ऐसा होगा, बॉक्स बनाओ, फॉर्मूला को बॉक्स बनाओ, क्लास 12 तक चलेगा ये, जबकि ये होगा, ये क्या होगा, इसको लैंग्वेज में कैसे लिखेंगे, ऐसे लिख रहा हूं, ऐसे लिख रहा हूं, ये तब होगा व्हेन पाथ डिफरेंस किसका, दोनों वेव्स का, दोनों वेव ऐसे करके आके तो कहीं पे गिरा मीडियम में, तो वो जो रास्ता ट्रैवल किया, ये x1 ये x2, वो दोनों का पाथ डिफरेंस x2 माइनस x1 या तो x1 माइनस x2 जो भी, दैट डिफरेंस ऑफ पाथ दैट इज कॉल्ड डेल्टा x, दैट इज पाथ डिफरेंस इज 2n मिला है हम लोगों को, और हम लोग जानते हैं 2n is even, is even multiple of half the wavelength lambda by 2.
is even multiple of lambda by 2. Evil mat lik dena, evil nahi hai, even, even. Evil mat lik dena. So this is the actual finding that we got. Ye na, 3 se 4 marks dega. Ye theory agar aaya to. Wahan pe 3 marks, aur ye jo extra kiya ho, uske liye aur 1 marks, 4 marks. Acha, dusra wala kar sakte hai? Dusra wala. We are at the end of the class. Khatam hone ja raha hai. Sikh lo. When resultant amplitude minimum, minimum kya zero maan le. तो ये तो तब होगा जब cos का वैल्यू जीरो आएगी. cos phi naught जीरो. कोई एक वैल्यू बता दो cos का, कोई एक वैल्यू phi naught का, कोई एक वैल्यू बता दो जबकि जीरो आता है. एक वैल्यू बताओ. 90 डिग्री cos 90 डिग्री जीरो. 90 डिग्री माने pi by 2, तो pi by 2 ऐसा फिर से 2 pi करके बढ़ता जाएगा. वो लिखना नहीं है, मैं सिर्फ दिखा रहा हूँ उसको. लिखना नहीं है, इसको भी नहीं लिखना है, मैं सिर्फ दिखा रहा हूँ इसको. कैसे? पाई बाय 2 और 2 पाई बढ़ा दोगे तो कितना हो जाएगा? बढ़ता जाएगा. लेकिन ये पाई करके बढ़ाने से भी चलेगा. पाई क्यों? प्लस और माइनस का अगर बात नहीं होता है तो वी कैन चेंज दिस कॉस फंक्शन या तो साइन फंक्शन बाय पाई, तो सेम वैल्यू वापस आ जाता है अगर प्लस माइनस का झमेला नहीं है. लेकिन प्लस वन और माइनस वन में झमेला था, बोल के टू पाई करके बढ़ाया था लास्ट बार. और जीरो का प्लस जीरो और माइनस जीरो क्या है, इसलिए पाई पाई करके बढ़ाएंगे तो इसको पाई और बढ़ाएंगे तो कितना हो जाएगा? पाई प्लस पाई बाय 2 कितना हो जाएगा? 3 पाई बाय 2. उसका साथ और पाई बढ़ा दो, 3 पाई बाय 2 प्लस पाई कितना हो जाएगा? 5 पाई बाय 2. आई एम telling you these things for those specially who haven't done this in maths. अगर maths में किए हो तब तो कोई बात ही नहीं है. जो नहीं किए हो देख लो एक बार. 1 into pi by 2, 3 into pi by 2, 5 into pi by 2 क्या दिख रहा है ये? 1, 3, 5 कैसा नंबर है? Odd नंबर है, odd. Odd नंबर है into pi by 2 आ रहा था. So, यहाँ पे लिखो 2n plus 1 ये कैसा नंबर है? n कुछ भी नंबर अगर हुआ इंटीजर्स, 2n इवन नंबर होगा और उसका साथ एक ऐड कर देने से ऑड हो जाएगी. सो 2n plus 1 इज एन ऑड नंबर. इनटू पाई बाय 2 लैम्डा बाय 2 ना, इनटू पाई बाय 2 ये हो जाएगा फाइन आउट का जनरल सॉल्यूशन. अब फाइन आउट का बदले में लिखो 2 पाई बाय लैम्डा इनटू पाथ डिफरेंस equals to odd multiple of pi by 2. Pi pi cancel karo kum sa kam. To ye part samajh mein aa raha hai? Ye part ka details na karne se bhi chalega, main bata raha hu. If you do not do the details tab bhi chalega ye part ka. Sirf aise agar likh doge, kyunki mujhe lag raha hai ki ek time aa jayega jahan pe na थोड़ा सा बोरिंग लगेगा थ्योरी. तो ये जीरो अगर हुआ लिख दो phi naught equals to 2n plus 1 जो लिखा था अभी, that is odd multiple of lambda by 2. अब एक चीज दिखाना चाहता हूं. रिजल्ट एंड एम्पलीट्यूड मिनिमम माने साउंड का इंटेंसिटी कम हो जाएगा. एक बार चलते हैं यहाँ पे, कोई पिक्चर ड्रॉ किए थे, ये किए थे ना, यहाँ पे जहाँ पे ए मैक्स हुआ है यहाँ पे क्या बना है? यहाँ पे बना है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस एट दिस पोजीशन. क्यों? यहां पे जो पार्टिकल है उसका मैक्सिमम एम्पलीट्यूड से वाइब्रेशन हो रहा है और ये पॉइंट में एम्पलीट्यूड मिनिमम आया था, तो यहां पे क्या हुआ? डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस. जहां पे ये ड्रॉ किया वहां पे लिख दो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस.
तो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड वाला पॉइंट को या तो रीजियन को बोलेंगे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हुआ है एट दैट पॉइंट, और जहां पे एम्पलीट्यूड मिनिमम हो चुका है वहां पे बोलेंगे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हुआ है। और उसका कंडीशंस क्या क्या सीखे, फॉर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस द पाथ डिफरेंस डेल एक्स शुड बी इवन मल्टीपल ऑफ लैम्डा बाय टू, और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस क्या होगा, ऑड मल्टीपल ऑफ लैम्डा बाय टू। यहां पे एक मान लो साउंड बॉक्स है, मजाक से बोल रहा हूं, डोंट टेक इट वेरी सीरियसली, रफ आइडिया के लिए बता रहा हूं। ये एक सोर्स है, ये सोर्स से गाना बज रहा है, गाना में तो बहुत सारा फ्रीक्वेंसीज होंगे, यहां पे एक ही फ्रीक्वेंसी का गाना बज रहा है मान, तो उससे एक साउंड आके यहां पे एक आदमी है वो सुन रहा है, आदमी का क्या है कि सिर्फ कान दिख रहा है बाकी आदमी नहीं दिख रहा, आदमी इधर है, ये कान है, दैट इज दिस इज द ऑब्जर्वर, यहां पे एक साउंड आया। दूसरा एक सोर्स जो कि यहां पे रखा हुआ था, यहां से भी एक साउंड आया, ऐसे आया। अब क्या है कि ये जो साउंड आया ये 10 मीटर रास्ता तय करके आया, और ये जो साउंड आया S2 से ये सिर्फ 2 ही मीटर रास्ता तय करके आया, 2 मीटर। लेकिन एक चीज श्योर है, दैट इज वेवलेंथ ऑफ दिस साउंड, वेवलेंथ ऑफ दिस साउंड इज 8 मीटर, एंड वेवलेंथ ऑफ द अदर साउंड इज ऑल्सो 8 मीटर। वेवलेंथ सेम होना चाहिए, फ्रीक्वेंसी सेम होना चाहिए, सिर्फ क्या अलग है, पाथ ट्रेवल्ड बाई द टू साउंड इज डिफरेंट। क्वेश्चन नंबर 1, बता दो व्हाट विल बी लैम्डा बाय 2 हियर। फर्स्ट हम लोगों को ये निकालना, लैम्डा बाय 2 कितना होगा, हाउ मच वुड बी लैम्डा बाय 2, 8 मीटर और हाफ 4 मीटर। क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट इज डेल्टा एक्स पाथ डिफरेंस बिटवीन दीज टू साउंड वेव्स, पाथ डिफरेंस ना, पाथ डिफरेंस सर 8 मीटर, दिस इज मीटर, सॉरी फॉर माय हैंडराइटिंग, दिस इज मीटर। ओके, सो डेल्टा एक्स इज कौन ग्रेटर है, एक्स वन, तो एक्स वन माइनस एक्स टू, एक्स वन कितना है 10 मीटर, एक्स टू कितना है 2 मीटर, सो व्हाट इज द पाथ डिफरेंस 10 माइनस 2, 8 मीटर। Now, देखो तो सोच के कि क्या ये 8 मीटर को ऐसे लिखा जा सकता है, कैन वी राइट इट लाइक दिस, 8 इक्वल्स टू 4 इनटू 2, और 4 का बदले में क्या ऐसे लिख सकते हैं लैम्डा बाय 2 इनटू ये जो 2 है उसका बदले में क्या ऐसे लिख सकते हैं, चेक करो इसको, हम लोगों का पाथ डिफरेंस 8 मीटर आया, ये 8 मीटर को हम लोग लैम्डा बाय 2 ढूंढेंगे, ये फर्स्ट में ही निकला लैम्डा बाय 2, लैम्डा बाय 2 को लिखेंगे पहले, फिर देखेंगे इनटू कितना करने से इट मैचेस विद दिस, इनटू 2 करने से मैच कर रहा, अब सोचेंगे कि ये नंबर इवन नंबर है कि ऑड नंबर, इफ इट इज इवन नंबर बोलो यहां पे कौन सा इंटरफेरेंस होगा, कंस्ट्रक्टिव there would be a constructive interference. कहाँ पे constructive interference? At the point where the ear of the person is situated. That means यहाँ पे अगर आदमी खड़ा है तो उसको लगेगा ये constructive interference हो रहा है. Constructive interference हो रहा है. और मान लो कि ये person अगर change होके दूसरा कोई person हो गया यहाँ पे, इनका नाम लालू है, इनका नाम भूलू है, भूलू ऐसा है. बोलू को पसंद नहीं आ रहा ये सब, बोलू यहाँ पे ये एल फॉर लालू, ये बी फॉर बोलू, तो भोलू का बोलू यहाँ पे, तो भोलू का पास जब ये साउंड गया ना, मैं कलर चेंज कर देता हूँ सो दैट
पेइंग रेस्पेक्ट टू भूलू, वो है ऐसा कि भूलू का पास ये जो साउंड गया, इट ट्रेवल्स 20 मीटर दूर है भूलू, 20 मीटर दूर। कलर बहुत अच्छा नहीं हुआ इसलिए भूलू का अच्छा नहीं लग रहा। तो ये भूलू का पास जब गया तब 20 मीटर ट्रेवल करके गया, और सेकेंड बॉक्स का दैट इज सोर्स का साउंड भी तो भूलू का पास जाना चाहिए, गया वो कितना रास्ता गया, से दैट ट्रेवल्स 2 मीटर अगेन, ये सेम ही डिस्टेंस में है फ्रॉम सेकेंड सोर्स। मान लो प्लीज इस सेकेंड सोर्स से जो साउंड गया ऐसे, दैट ट्रेवल्स 2 मीटर अगेन। तो टेक द एग्जांपल ऑफ दिस, ये इसको मत देखो, लालू को मत देखो, भोलू को देखो, ये दोनों सोर्सेस से ऐसे करके दो वेव्स गया। इस केस में S1 से जो साउंड निकला है उसका पाथ कितना ट्रेवल हुआ, 20 मीटर, सो X1 20 मीटर, X2 सेकेंड सोर्स से जो साउंड निकला है वो कितना रास्ता ट्रेवल किया, 2 मीटर, सो X2 इक्वल्स टू 2 मीटर। 2 मीटर बहुत ही कम हो जा रहा है, एक काम करता हूं उसको ना चेंज करके 8 मीटर बना देता हूं, 8 मीटर, ये भी 2 वो भी 2 ठीक नहीं लग रहा, उसको 8 मीटर कर दो इसको। तो X2 को लिखो 8 मीटर, ठीक। नाउ पाथ डिफरेंस बिटवीन दीज टू वेव्स टू रीच दिस पॉइंट बी भूलू, और पाथ डिफरेंस कितना आ रहा है, 12 मीटर, X2 और X1 को माइनस कर दिया, 12 मीटर इक्वल्स टू, अब लैम्डा बाय 2 का टर्म्स में लिखने की कोशिश करो, 4 लैम्डा बाय 2 इनटू कितना करने से ये 12 आएगा, 3, अब 4 का बदले में लैम्डा बाय 2 लिख रहा हूं। अच्छा अब तो लैम्डा बाय 2 इनटू एक और नंबर आ गया 3, तो एट द पोजीशन वेयर भूलू इज स्टैंडिंग, वहां पे कोई भी खड़ा होगा, भूलू का दोष नहीं है, पोजीशन का दोष है, वहां पे क्या होगा, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। वहां पे क्या होगा, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। सो सेम सोर्स फिक्स है, लालू का पास आया तब पाथ डिफरेंस 10 मीटर और 8 मीटर, डिफरेंस 10 मीटर और 8 मीटर नहीं, सॉरी 2 मीटर दिया हुआ था, तो डिफरेंस था 8 मीटर, 8 मीटर डिफरेंस इज 2 times द लैम्डा बाय 2, लैम्डा बाय 2 बीइंग 4 मीटर, दैट इज इवन मल्टीपल हुआ, तो वहां पे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, लालू को ये दोनों साउंड मिलके ओरिजिनल जो साउंड है उससे भी जोर का साउंड सुनाई देगा, और भूलू ऐसा पोजीशन में खड़ा है मीडियम का कि वहां पे यही दो सोर्सेस से 2 वेव्स निकल के ऐसे इंटरफेयर किया कि वहां पे दोनों का पाथ डिफरेंस 20 मीटर और 8 मीटर में 12 मीटर आ रहा है, दैट इज बीइंग ऑड मल्टीपल ऑफ लैम्डा बाय 2। तो तब भूलू को उसी पोजीशन में फॉर द सेम सोर्सेस डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस सुनाई दे रहा है, मतलब साउंड अस्ते हो गया उसका पास, एकदम जीरो साउंड हो सकता है। आज एक क्वेश्चन बोल रहा हूं, क्लास 12 में आंसर मिलेगा, कैन वी प्रोड्यूस डार्कनेस बाय इंसिडेंटिंग लाइट, लाइट गिरा के अंधेरा बनाया जा सकता है, लाइट गिरा के अंधेरा ऐसा जा सकता है, इफ यू इंसिडेंट लाइट that place becomes dark, samjho, destructive interference of light, ये करेंगे 12। अभी फिलहाल 11 में समझो कि साउंड का बारे में अगर सोचेंगे तो destructive interference साउंड का इंटेंसिटी कम हो जाएगा और constructive में इंटेंसिटी increases, that is the difference। तो ठीक है आज इतना ही रहने दो, bye everyone, see you in the next class.